तो फ्रेंड नमस्कार, स्वागत है आपका आज हमारे चैनल में। आज हम आपको दिखा रहे हैं एलेक्स सिरप, जिसमें डेक्सामेथासोन, फेनिलेफ्रिन, क्लोरफेनामिन पाया जाता है। बात करें इसके इस्तेमाल की, तो इसका इस्तेमाल खांसी, जुकाम, गले में खराश, नाक का बंद होना, नाक का बहना एवं आंखों से पानी का आना जैसी समस्याओं में इस्तेमाल किया जाता है। अगर आपको इस प्रकार की कोई समस्या है तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। बाकी अपनी डॉक्टर की निर्देश अनुसार इस्तेमाल करें। बात करें इसके यूजेज की, तो 5 से 10 ml दिन में 2 बार इसका इस्तेमाल किया जाता है। जानकारी अच्छी लगी तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करें।